ये हमारा पैनासोनिक का फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। अगर आप इसको चलाना नहीं जानते हैं, कैसे इसको यूज़ करना है, 7.5 kg का ये वॉशिंग मशीन है। बहुत इजी वे में समझाने वाला हूँ कि इस वॉशिंग मशीन को कैसे बहुत आसानी से चला सकते हो, जिससे आपका क्या होगा, कोई भी आप कपड़ा को वॉश वगैरह करना चाह रहे हो या फिर प्रोग्राम वगैरह आपको समझ में नहीं आता है किस प्रोग्राम में क्या वर्क करता है, तो ईजी वे में आपको समझ में आने वाला है। वन बाय वन करके आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ मैं, आप लोग को इजी वे में आपको समझ में आ जाएगा। 10 ईयर का वारंटी आपको मोटर का देखने को मिल पाता है भाई, तो काफ़ी बढ़िया है। ठीक है, तो सबसे पहले नॉर्मली आप देख सकते हैं ये जो हमारा पैनासोनिक का वॉशिंग मशीन है, इसमें अब अगर आप कपड़ा को वॉश करना चाहते हो, सबसे पहले कपड़ा डाल दो। दूसरा जो काम रहता है डिटर्जेंट का, जो हम लोग सर्फ जो डालना होता है, यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है, इसको प्रेस करके नीचे कीजिएगा और यहाँ पर आसानी से आप इसको सर्फ को डाल सकते हो। ठीक है, सर्फ इसके अंदर जब आप डाल दोगे, इसको इसी तरह से प्रेस करना है आपको और इसको लगा देना है। उसके बाद सर्फ की जगह अगर आप लिक्विड यूज़ करना चाहते हो, लिक्विड का ऑप्शन यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा। जो भी लिक्विड रहेगा वो सारा को आप यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद इसको बंद कर देना है ढक्कन को। अब जो दूसरा प्रोसेस हमारा आता है वो पावर को ऑन करने का आता है। पावर ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखिएगा प्रोग्राम का एक ऑप्शन, जो कि प्रोग्राम का ऑप्शन को प्रेस करने से ये सारा ऑप्शन आपको शो करेगा। ठीक है, ये प्रोग्राम का ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे 1 लिखा हुआ है, तो 1 में हमारा नॉर्मल है। ठीक है, 1 से लेकर आपका 12 तक का ऑप्शन है। तो 1 में जो हमारा ऑप्शन बेसिकली ये होता है वो डेली यूज वाला कपड़ा रहता है, नॉर्मल जो हर दिन का कपड़ा रहता है उसका वॉश करना चाह रहे हैं तो 1 में करना है। उसके बाद दूसरा आता है 2 का मतलब ये होता है कि क्विक वॉश। क्विक वॉश का मतलब 2-3 कपड़ा अगर आपको धोना है जल्दी, तो आप क्विक वॉश का यूज़ बहुत आसानी से कर सकते हैं। स्टार्ट बटन प्रेस कीजिए, मशीन चालू हो गया। ठीक है, स्टार्ट बटन को प्रेस करना पड़ेगा आपको, तभी ये मशीन आपका ऑन हो पाएगा। ठीक है, तो दूसरा ऑप्शन समझ गया। उसके बाद प्रोग्राम बटन को प्रेस कीजिएगा तो 3 नंबर प्रोसेस आपका ऑन हो जाएगा। कुछ नहीं करना, प्रोग्राम बटन को प्रेस करके आप जाइए 1 2, उसके बाद 3 में आपका यहाँ पर आता है डिलीकेट। डिलीकेट का मतलब ये होता है जो भी साड़ी वगैरह को अगर आपको वॉश करना है तो डिलीकेट्स में आपको वॉश करना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन था सोक का ऑप्शन आता है। अगर आप चाह रहे हैं कि कपड़ा वॉश करने से पहले थोड़ा सर्फ भी हमारा मिले, तो सर्फ को मिलाने के लिए आपको यहाँ पे सोक का ऑप्शन यूज़ करना होगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है इको वॉश। आप चाह रहे बिजली बिल को सेव करने, कपड़ा को वॉश करना जिससे इलेक्ट्रिसिटी बिल सेव हो, तो इको वॉश का आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद 6 नंबर में हमारा आता है यहाँ पर बेडशीट। अगर आप चाह रहे हैं कि चादर वगैरह को वॉश करना है, बहुत आसानी से वॉश हो जाए, तो कुछ नहीं करना है, 6 नंबर सेलेक्ट करना है नंबर को और उसके बाद स्टार्ट कीजिएगा। तो बेडशीट जो रहता है, चादर वगैरह, बहुत आसानी से आपका सफाई हो जाएगा। 3 काम करेगा, कपड़ा को धोएगा, खंगालेगा, सुखाएगा। कंप्लीट करने के बाद बजर बजने लगेगा। उसके बाद एयर ड्राई का ऑप्शन है, आप देख सकते हैं। सिर्फ आपका यहाँ से जब ये रनिंग करेगा, सुखाना है कपड़ा को, तो एयर ड्राई का यूज़ आप कर सकते हैं। सिर्फ हवा का फ्लो से वो सुखाएगा। उसके बाद आपका टब हाइजीन आता है। आप चाह रहे कुछ महीने के बाद मशीन गंदगी होता है उसको क्लीन करना है, तो पाउडर को डालना है अंदर में मशीन में, तो उसके बाद टब क्लीन में सेलेक्ट करके स्टार्ट मार देना है। नेक्स्ट जो हमारा आता है वो हमारा वॉश प्लस रील्स आता है। आप चाह रहे कपड़ा को धोना है और खंगालना है, सुखाना नहीं है, तो आप 9 नंबर सेलेक्ट करके स्टार्ट कर सकते हैं। 10 नंबर में हमारा आता है यहाँ पर वॉश प्लस स्पिन। आप चाह रहे कपड़ा को धोना और सुखाना, खंगालना नहीं है, तो 10 नंबर वाला ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। 11 नंबर में रिंस प्लस स्पिन, खंगालेगा और सुखाएगा। 12 नंबर में स्पिन ऑनली, मतलब सिर्फ सुखाने का काम करेगा। तो यहाँ से सारा ऑप्शन को बहुत आसानी से आप सेलेक्ट करके स्टार्ट कर सकते हो। बहुत ईजी वे में काम हो जाएगा, सिंगल यूज भी इसका होता है। पहला 1 पावर था आपका, जिससे ऑन होता है, प्रोग्राम से आपका सिलेक्ट होगा। और वाटर लेवल से भी आप बहुत आसानी से वाटर लेवल को सिलेक्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग में। ठीक है, 10 नंबर में जैसे मैंने आप लोग को बताया था वॉश प्लस स्पिन है, जैसे आपको धोना है और सुखाना है, खंगालना नहीं है, तो आप इस तरह से 10 नंबर में सिलेक्ट कर सकते हो। 11 नंबर में जो आपका था, जैसे कि आपको कुछ देर पहले ही बताया, मैंने रिपीट कर देता हूँ, रिंस प्लस स्पिन, खंगालने और सुखाने का काम करेगा। 12 नंबर में स्पिन ऑनली, मतलब सिर्फ सुखाने का काम करना, आपको कपड़ा धोया वगैरह है, सिर्फ सुखाना है, तो स्पिन ऑनली कीजिए 12 नंबर में, बहुत आसानी से वो सुखा करके आपको कपड़ा को दे देगा। तो यहाँ पर अब समझ में आ गया आपको। उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन आता है वाटर लेवल का। अब चाह रहे पानी का लेवल को हम खुद से कंट्रोल करें, तो वाटर लेवल सेलेक्ट कर सकते हैं। 1 नंबर में सबसे कम पानी और 10 नंबर में हाईएस्ट पानी, तो आप अपने अकॉर्डिंग में पानी का लेवल भी सेट कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते पानी लेवल वगैरह को सेट करना, तो जो आपका नॉर्मल में था उसमें सेलेक्ट करके स्टार्ट मारेगा तो पानी ऑटोमेटिक लेगा। तो ये कुछ ऑप्शन है जो कि आप लोगों को पैनासोनिक के वॉशिंग मशीन में देखने को मिल पाता है, जो काफ़ी कमाल का ऑप्शन है। आपको इस चीज़ का आइडिया हो गया होगा कि वॉशिंग मशीन काफ़ी बढ़िया है, जो कि आप अपने अकॉर्डिंग में सेलेक्ट करके स्टार्ट करना है आपको। ठीक है, सारा चीज़ का आपको आइडिया होना ज़रूरी है। बाकी यहाँ पर चाइल्ड लॉक का भी ऑप्शन है, तो चाइल्ड लॉक का ऑप्शन को क्या करना, प्रोग्राम को और वाटर लेवल को सिलेक्ट करके रखिएगा प्रेस करके, तो आपका चाइल्ड लॉक ऑप्शन भी वर्क करने लगेगा। 5 सेकंड के लिए आपको प्रेस करना पड़ेगा। तो इस तरह से ये आपका वर्क करता है।
और डिले एंड टाइम भी उसी तरह से प्रेस करके आप सेट कर सकते हैं। तो ये कुछ जानकारी है, कुछ डिटेल था जो मुझे वीडियो के थ्रू आप लोगों को बताना था कि पैनासोनिक वॉशिंग मशीन को किस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।